दोस्तों, वो जानवर जो कुदरत के दिए गए वरदान से बहुत ही दर्दनाक मौत मरते हैं। अर्गाली ये जानवर ज़्यादातर पहाड़ी इलाकों में पाई जाती है। इसके पास बहुत ही मजबूत सींग होती है जिससे वह किसी भी जानवर की हड्डी तोड़ सकती है, लेकिन यही सींग इसके दर्दनाक मौत का कारण बनता है। दरअसल यह सींग जैसे जैसे बड़े होते हैं वैसे वैसे इसके दिमाग में घुसने लगती है और समय बीतने के साथ और भी अंदर घुसते रहती है और बहुत ही दुख सहने के बाद एक दर्दनाक मौत हो जाती है।